जंगल के एक बड़े पेड़ पर एक चिड़िया रहती थी जिसका नाम था चिंकी। वह छोटी सी, चुलबुली और बहुत बातें करने वाली थी। उसी पेड़ के पास एक शरारती बंदर भी रहता था जिसका नाम था बबलू। उसकी आदत थी हमेशा किसी न किसी को तंग करना। एक दिन बबलू ने चिड़िया का घोंसला हिला दिया। बेचारी चिंकी डर गई और बोली, अरे ओ शरारती, क्यों मेरा घर गिराना चाहता है? बबलू हंसते हुए बोला, मजाक कर रहा हूँ, तुझे डराना बड़ा मजेदार लगता है। चिंकी गुस्से से बोली, अगर फिर ऐसा किया तो मैं तुझे चोंच से ठोंक दूंगी। बबलू ने फिर छेड़ा और सच में चिंकी ने उसकी नाक पर चोंच मार दी। बबलू चिल्लाया, अरे बाप रे! उस दिन के बाद बबलू और चिंकी की नोकझोंक रोज शुरू हो गई। जंगल के और जानवर उनकी मस्ती देखकर खूब हंसते थे। एक दिन बबलू ने चिड़िया की बोली की नकल शुरू कर दी। वह टेंटे करके चिल्लाने लगा। चिंकी नाराज हो गई। नाराज होने की बजाय चिंकी ने चालाकी दिखाई। उसने सोचा, अगर इसे सबक नहीं सिखाया तो ये रोज परेशान करेगा। चिंकी उड़कर नदी किनारे गई और एक लाल मिर्ची उठा लाई। उसने वह मिर्ची बबलू के केले पर रगड़ दी। जैसे ही बबलू ने केला खाया, उसका मुंह जलने लगा। वह दौड़ दौड़ कर पानी पीने लगा। जंगल के सारे जानवर हंसते हंसते लोटपोट हो गए। बबलू गुस्से में बोला, अरे चिड़िया, तू बहुत चालाक निकली। लेकिन उसी दिन से दोनों की दोस्ती भी शुरू हो गई, क्योंकि बबलू को लगा कि चिंकी मजेदार साथी है। अब बबलू और चिंकी साथ में खेलते, बातें करते और कभी-कभी फिर झगड़ भी लेते। एक दिन बबलू ने कहा, चल, आज तुझे पेड़ से दूर शहर दिखाने ले चलता हूँ। दोनों चल पड़े। रास्ते में चिंकी उड़कर आगे आगे जा रही थी और बबलू उछल-उछलकर पीछे पीछे। शहर पहुंचकर दोनों ने वहां के बच्चे देखे, गाड़ियां देखीं और ढेर सारी दुकानों पर मजे किए। बबलू ने चोरी चुपके मिठाई उठाई और चिंकी को खिलाई। चिंकी ने मजे से खाई लेकिन दुकानदार ने पकड़ लिया। दुकानदार ने बबलू को झाड़ पिलाई और डंडा उठाया। बबलू भाग खड़ा हुआ, चिंकी भी पीछे पीछे। दोनों हाँ फतेह जंगल पहुंचे। चिंकी हंसते हंसते बोली, देखा, चोरी कभी सफल नहीं होती। बबलू बोला, तू सही कहती है, अगली बार ईमानदारी से खाना खाएंगे। अब दोनों मिलकर जंगल में फल तोड़ते और बांटकर खाते। एक दिन जंगल में तूफान आया। चिंकी का घोंसला टूट गया। चिंकी बहुत दुखी हुई। बबलू ने कहा, घबराना मत, मैं तेरा नया घर बनाने में मदद करूंगा। दोनों ने मिलकर पत्ते, टहनियां और घास इकट्ठा की और नया घोंसला बनाया। चिंकी ने खुशी खुशी गाना गाया और बोली, सच्चा दोस्त वही है जो मुश्किल में काम आए। उस दिन से बबलू ने कसम खाई कि वो अब शरारत नहीं करेगा। लेकिन आदतें कहाँ इतनी जल्दी जाती हैं। अगले ही दिन उसने चिंकी की पूंछ पकड़ ली। चिंकी ने फिर चोंच मारी। बबलू हंसने लगा, अब ये खेल ही हमारी दोस्ती है। धीरे धीरे दोनों की जोड़ी जंगल में मशहूर हो गई। सब कहते, देखो, ये हंसी ठिठोली वाली जोड़ी आ रही है। एक दिन शेर ने दोनों को बुलाया और बोला, तुम दोनों जंगल को हमेशा हंसाते हो। मैं तुम्हें जंगल का कॉमेडी राजा घोषित करता हूँ। सारे जानवर तालियां बजाने लगे। चिंकी और बबलू नाचने लगे। अब दोनों ने ठान लिया कि वे रोज किसी न किसी को हंसाएंगे। कभी वे खरगोश को दौड़ाकर हंसाते, कभी हाथी के कान में गाना गाते, कभी कभी वे खुद ही आपस में इतना झगड़ते कि बाकी जानवर पेट पकड़कर हंसते। एक दिन चिंकी ने बबलू को उड़ना सिखाने की कोशिश की। बबलू पेड़ से कूदा और धड़ाम से गिर गया। सारा जंगल ठहाकों से गूंज उठा। बबलू खुद भी हंस पड़ा। धीरे धीरे उनकी दोस्ती इतनी गहरी हो गई कि वे बिना एक दूसरे के रह ही नहीं पाते थे। और इस तरह बंदर बबलू और चिड़िया चिंकी की जोड़ी जंगल में हमेशा हंसी, दोस्ती और मस्ती का प्रतीक बन गई।